सुना है भुवन डांगा एक ऐसा स्टेशन जहां रात उतरते ही खामोशी बोलने लगती है। सौरभ और शर्मिला आधी रात को वहां स्टेशन उतरे। दोनों डर रहे थे क्योंकि वहां कोई साधन नहीं था। तभी एक बूढ़ा रिक्शा वाला उनकी तरफ आया। दोनों उसमें बैठे और बताया कि सरकारी क्वार्टर जाना है। बूढ़े ने चेतावनी दी, स्टेशन से क्वार्टर जाने का एक शॉर्टकट है, कब्रिस्तान के पास से। साहब, मछली लेकर इस रास्ते से मत जाना, यहाँ डायन रहती है। सौरभ बाजार से आ रहा था, बारिश शुरू हुई और सौरभ ने वही गलती कर दी। टूटी कब्रें और बरगद का वो पेड़ जिसे देखकर हवा भी ठहर जाती है। मछली हाथ में थी। तभी सौरभ ने देखा जमीन पर मछली से खून टपका रहा और अंधेरे में कुछ जाग उठा। कदम तेज थे लेकिन पीछे किसी के कदम नहीं। फिर भी कोई था। आधी रात रसोई से आवाज आई। शर्मिला डरते हुए बोली, ककर कौन है वहाँ? लंबे काले बाल, फटी चमड़ी, खून से सना चेहरा। जैसे ही वो मुड़ी, आंखें नहीं, भूख चमक रही थी। सुबह किचन खाली था और कब्रिस्तान अब भी हंस रहा था।